गुड मॉर्निंग एवरीवन, मेरा नाम माही है। आज हम लोग क्यूमिन मिल्क बनाएंगे क्योंकि अभी बारिश का मौसम चल रहा है और ऐसे बहुत सारे लोगों की तबीयत खराब हो रही है। उसकी वजह से करक्यूमिन मिल्क बना रहे। करक्यूमिन मिल्क एक प्रकार का हल्दी भी होता है, जो हम हल्दी के दूध भी पी सकते हैं और हल्दी में बहुत सारा विटामिन होता है जो हमारा बुखार और कोई भी चीज़ दूर कर देता है। तो पहले एक पैन लेंगे, ज़ीरो हमने थोड़ा सा कम आंच में रखा है। ठीक, इस 1 कप के बराबर दूध डालना है। फिर अब क्यूमिन डालना है। अब इसको पकने देना है। अभी अब बनने लग गया तो इसके वजह से हम इसके ऊपर 1 चम्मच चीनी डालेंगे और इसको फिर से उबलने देंगे। अब मिल्क रेडी हो गया। अब मेरे पापा पियेंगे। Okay. या